तो प्यारे बच्चों, हमने पिछले क्लास में क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था अल्फ़ाबेट और सारी चीज़ें थी, जिसमें हमने बताया था कि आगे पढ़ेंगे साउंड ऑफ वोवेल ए। तो पढ़ना शुरू करते हैं। देखिए, पहले है बेसिक क्लास साउंड ऑफ वोवेल ए से वर्ड बनाए हैं हमने कुछ, उसको आप ध्यान से पढ़िए मेरे साथ में। HAD हेड, BALL बॉल, MAK मेक, JAR जार, ठीक है, BAR बार, SAD सेड, BAG बैग, TAG टैग, TALL टॉल, WAKE वाक, TAKE टाक, WAR वार, LAD लैड, MAD मैड, DAD डैड, MAG मैग, HALL हॉल, CALL कॉल, CAR कार, FAR फार, PAD पैड, WAG वैग, LAG लैग, DAD डैड। इतना पढ़ लिया हमारे साथ में। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में साउंड ऑफ वोवेल ई के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।